ये है हमारी मेन चीज। सो भाई एकदम चमचमा रहा है मेरे को भाई। ये फिल्टर से ही सब कुछ कंट्रोल हो जाता है। पार्टी होएगी, जोरदार पार्टी होएगी। और रेड रूस्टर इज फेमस फॉर रॉयल एनफील्ड के एग्जॉस्ट बनाती है, होंडा के बनाती है, जावा बहुत अच्छे बनाती है। सो वेलकम बैक गाइस, वेलकम टू अनदर व्लॉग, अनदर डे। आई होप आप सब बढ़िया होगा और बढ़िया रहना। सो भाई आ चुका हूँ मैं आपके लिए एक नया सा अच्छा सा व्लॉग लेके भाई। सो दैट विल बी इन फर्स्ट टाइम इन आवर चैनल भाई। हमने अभी तक अपने चैनल पे कोई भी अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं करी है। और भाई मैं आ चुका हूँ अपने नए घर में और मेरे साथ भाई रीजक भी है। सो बदमाश आ गया भाई। चल झूठा। सो हमारे चैनल में इट विल बी फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो टुडे, राइट? सो भाई आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा भाई। सुपर एक्साइटेड ना कि देखते हैं भाई हमारी बेबो कैसी आवाज निकालती है। अग्रेसिव एग्रेसिव हो, थंप भी हो, बेस भी हो, लाउड भी हो। कुत्ते पीछे पड़ जाए ऐसा वाली। और गाय भी पागल हो जाए, मतलब बंद करनी पड़ेगी। नहीं इतना लाउड नहीं चाहिए मेरे को, मतलब एक डिसेंट से होता है ना, अच्छा थंप आए, बेस आए, लाउड हो, इतनी हो जाएगी वो वाले रास्ते से कोई बंदा आ रहा हो तो पता लगता है कि हाँ मेरी बाइक आ रही है। सो गाइस ये रहने वाला आज का हिसाब। और भाई मैंने ऑर्डर करके मंगाया था रेड रूस्टर का एग्जॉस्ट। तो सत श्री अकाल साਰਿਆਂ ਨੂੰ, स्वागत होना मेरे प्यारे चैनल ब्लॉग में। चलो धन्यवाद करता हूं मेरे ब्लॉग फेर वेख रहे हो। चलो आज दिन भी शुरू करते हैं। सो गाइस मेरे पास आ चुका है भाई अपनी बाइक का रेड रूस्टर एग्जॉस्ट, जो हमने कोलकाता या फिर पता नहीं बैंगलोर से इम्पोर्ट कराया है। एंड इट कॉस्ट 10,000 रुपीज़, ऑलमोस्ट 10,000 रुपीज़। और मैं आपको दिखाता हूँ भाई। इससे पहले हमारा थोड़ा घर भी देख लो, ये भाई काम हो रहा है थोड़ा बहुत। और हमारा जो परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट है भाई वो ये पड़ा बाइक का। सो इसकी हम थोड़ा सा अनबॉक्स तो हो चुका है, बट फिर भी हम आपके लिए थोड़ा सा अनबॉक्स करके आपको दिखाएंगे। और उसके बाद भाई अपनी बाइक लेके जाएंगे। बहुत दिन हो गए हमने बाइक भी नहीं निकाली। बाइक निकालेंगे, साफ सफाई कराएंगे उसकी और बढ़िया से इसको फिट करा के आवाज़ आपको भी सुनाऊंगा और भाई खुद भी सुनूंगा, क्योंकि मेरे को बाइक चलाए ऑलमोस्ट 1-1.5 महीना हो चुका। सो गाइस मैं लेके आ चुका हूँ आपके लिए भाई, और मेरे लिए मेरे बाइक के लिए भाई आ चुका है हमारा न्यू एग्जॉस्ट रेड रूस्टर। और भाई इट टुक 1 वीक ओनली भाई। ये मैंने इंपोर्ट कराया बैंगलोर या फिर कोलकाता से आया भाई, इन साउथ की जगह से। और भाई आई एम इतना ज़्यादा एक्साइटेड टू फिट दिस इनटू माय बाइक भाई, ताकि मेरी बाइक करे रोर। और पहले बाइक की भाई हमें वॉशिंग करानी है, फिर उसके बाद इसको या तो पहले इसको इंस्टॉल कराएंगे, फिर वॉशिंग कराएंगे एंड फिर कोई गेड़ी वेड़ी मारेंगे भाई ऐसी। तो मैं आपके लिए इसको करता हूँ मेरे अनबॉक्सिंग भाई। इट इज़ वर्थ 10,000 रुपीज़। मतलब वैसे देखा जाए कोई सुपर बाइक के सबसे भाई इतने के तो उसके हेडर भी नहीं आते, मफलर भी, मतलब बहुत एक्सपेंसिव चीज़ें होती है ये। बट फॉर माई बाइक भाई, क्योंकि हमारी बाइक है 350 सीसी, जो 350 का भाई कॉम्पिटिटर मेन आता है। रॉयल एनफील्ड की मेटेओर आती है, बुलेट स्टैंडर्ड आती है, क्लासिक आती है। बट उनके जो मफलर्स होते हैं, एग्जॉस्ट होते हैं, लॉन्ग पंजाब, छोटा पंजाब, बंदूरी भाई, वो आ जाते हैं हमारे 2,500-3 हज़ार रुपये में, 4-5 हज़ार मैक्सिमम। तो भाई बट हमारी बाइक के जो रेड रूस्टर एग्जॉस्ट है भाई, ये बहुत महंगे आ रहे हैं। तो बट भाई एक बार चीज़ लगवानी है, बढ़िया लगवानी थी। कोई इसमें मेरे को मतलब चांस नहीं लेना था आवाज़ को लेके, तो मैंने दैट इज़ द रीज़न मैंने रेड रोस्टर ही पहले से सोच रखा था। बट भाई थोड़ी बजट प्रॉब्लम थी, बट बाय द ग्रेस ऑफ गॉड अब मैंने ले लिया है। फटाफट अब मैं आपको दिखाता हूँ, रेड रोस्टर की अनबॉक्सिंग करते हैं। सो हमें उसके साथ भाई ये पार्ट्स मिलते हैं, ये पार्ट दिखा देते हैं पहले आपको। एक ये पार्ट मिलता है, देन भाई ये जो बेंड पाइप से और एग्जॉस्ट में भाई ये कनेक्टर लगेगा बीच में। ये एक 3M की हमें टेप मिली है, टेप नहीं है, ओ माय गॉड दिस इज स्टिकर भाई। बट वेयर विल बी अप्लाई दिस स्टिकर, नॉट ऑन अ बाइक, हम कोई और जगह देखेंगे जहाँ पे इस पर लगाएंगे, फ्रिज पे लगा लेंगे। सो भाई मैं तो 3M का भाई इसको वो समझ रहा था, टेप समझ रहा था, बट भाई दिस इज स्टिकर फ्रॉम रेड रूस्टर पावर एट प्ले। सो ये रहने वाला है भाई, हमें आ रहा है इसके अंदर एक पार्ट और है भाई की नट बोल्ट वगैरह है। सो स्टिकर, नट बोल्ट, कनेक्टर एंड भाई ये हुक है जिसके ऊपर लगेगा। उसके साथ साथ हमें मिलता है भाई एग्जॉस्ट का कवर एंड वन भाई बुकलेट मिलती है हमें, जिसमें हमें आगे सारी इन्फॉर्मेशन होती है दैट हाउ टू इंस्टॉल इट एंड ऑल दैट रिक्वायर्ड टूल्स। सो भाई पहले रेड रूस्टर हमें कॉन्ग्रेचुलेशन करता है कि हमने एग्जॉस्ट ले लिया है। बट मेन चीज़ तो मैं आपको दिखा नहीं रहा भाई, ये है हमारी मेन चीज़। सो भाई एकदम चमचमा रहा है मेरे को। एंड ये देखो भाई, पास आके दिखाओ। सो हेयर यू विल सी भाई रेड रूस्टर की ब्रांडिंग ओवर हेयर एंड दिस इज लाइक भाई एकदम चमचमाता हुआ स्क्रैचलेस एकदम भाई पन्नी, और बहुत बढ़िया तरीके से पैक होकर आता है। मैंने रात को पापा को दिखाने के लिए ऑलरेडी खोल दिया था बॉक्स, बट दिस इज समथिंग इनसेन। एंड हाँ, अगर ओरिजिनल बाइक के एग्जॉस्ट से कंपेयर करूँ वेट, तो इट इज़ लाइट इन अ वेट एंड इट इज़ अ परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट। हमारी हिस्से हो सकता है कि अभी हमें नहीं पता कि इससे हमारे एवरेज जो है बाइक की माइलेज है वो गिरेगी या फिर बढ़ेगी, वी डोंट नो।
बट भाई ये पावर एग्जॉस्ट है और पावर भी बढ़ती है बाइक से इसमें, तो देखते हैं भाई। और हो सकता है मेरे को आगे जाके भाई अपनी बाइक का एयर फिल्टर भी चेंज कराना पड़े, बिकॉज हमें फ्री फ्लो चाहिए होता है। फॉर मोर अच्छा इनटेक ऑफ एयर वी हैव टू चेंज आवर फिल्टर ऑल्सो। भाई अब लेके चलते हैं इसको फटाफट। आई एम वेरी ज़्यादा एक्साइटेड। बाकी आपको मैंने सब कुछ दिखाई दिया भाई, ब्रांडिंग और पैकिंग बहुत अच्छी थी इसकी। बाकी ये रहा हमारा कंप्लीट बॉक्स ऑफ रेड रूस्टर। एंड देखो भाई एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको, इधर स्पेशल लिखा हुआ है कि इट इज़ मेड फॉर हाई परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट सिस्टम हाइनेस CB350 जो मेरी है, इसी का स्पोर्ट्स वर्जन आता है RS मॉडल। सो इट इज़ ओनली एंड ओनली फॉर माई बाइक, इट इज़ नॉट एन यूनिवर्सल एग्जॉस्ट एट ऑल। ये भाई ऑर्डर करते हैं। और रेड रूस्टर इज फेमस फॉर रॉयल एनफील्ड के एग्जॉस्ट बनाती है, होंडा के बनाती है, जावा बहुत अच्छे बनाती है, KTM VTM, जितने भी नॉट हाई एंड बाइक्स एंड सुपर बाइक्स, बट जितनी भी भाई मिडिवल बाइक्स होती है लाइक 450, 650, 350, ये सारे एग्जॉस्ट बनाते हैं भाई। और दे आर वेरी गुड एंड रेपुटेड ब्रांड रेड रूस्टर। सो लेट्स गो। अब हम चलते हैं भाई, रीजन मेरे साथ चलेगा। और अभी हमें पहले बाइक पे जाके पता करना है, क्योंकि टुडे संडे भाई मैं फ्री हूँ, और देखना है कि जिससे हमें एग्जॉस्ट लगवाना है वो भैया फ्री है कि नहीं है। हो सकता है भाई छुट्टी मार के हो संडे, और मेरे पास टूल्स भी नहीं है, प्रोवाइड पार्किंग स्पेस भी नहीं है कि मैं बैठ के खुद चेंज करूँ। एंड आई डोंट टेक रिस्क एट ऑल, बिकॉज मेरे को कोई एक्सपीरियंस नहीं है। वी डोंट हैव एनी like degree of mechanism and all, so we will change it and show it to you jaldi jaldi। चलो भाई चलो। A few moments later. वो तो कोल्ड स्टार्ट में मारती है भाई, गंदी में भी अच्छी लगती है, चमकती है गंदी भी। बाकी इसको वहाँ तक लेके जाएंगे, पास में जाना है, फिर वहाँ पे चाय का चेंज कराते हैं। तो गाइस हम आ चुके हैं भाई एनफील्ड क्लिनिक पे। यहाँ पे बुलेट का सारा काम होता है, और बट भाई डिफरेंस नहीं है, हमें थोड़ा सा काम कराना, नहीं तो मैं सर्विस स्टेशन जाता हूँ वैसे तो सबसे ज़्यादा। मिट्टी भाई बहुत ज़्यादा है, ये देखो। और एग्जॉस्ट खुलेगा तक ऐसा होगा, होगी पार्टी होएगी, जोरदार पार्टी होएगी। साढ़ा एग्जॉस्ट चेंज हो गया, जोरदार पार्टी होएगी, सारे इनवाइटेड ने आ जाना। भाई फटाफट खोलते हैं और फिर देखते हैं भाई। इसमें कनेक्टर भी है और सारे पार्ट्स हैं, सारे देख लेंगे एक बार। ये है एग्जॉस्ट, ये मेन एग्जॉस्ट है, साइड की पतली है, ऊपर का है, ऊपर का कवर है, और कनेक्टर नीचे है। ये रे कनेक्टर, तो गाइस ये हमारा कनेक्टर लगा है अभी। और ये पार्ट था जो मैं आपको बता रहा था। पार्टी होएगी, जोरदार पार्टी होएगी। अभी तो इसके ऊपर भी कवर भी लगेगा अभी भाई। प्रॉपर फाइनेंस के हिसाब से तो प्रॉपर आता है, लुक में भी अच्छा लगता है। भाई हमारा एग्जॉस्ट लग चुका है भाई। ये है अभी DB कलर के साथ, और DB कलर उतरने के बाद देखते क्या चेंज आता है। ज़्यादा प्रेफरेंस आता है कि थोड़ा बहुत होता है? वो खुल जाएगा ना। अब देखते हैं भाई। हाँ भाई ये बढ़िया है। तो भाई हम DB कलर नहीं लगवाएंगे, हम ऐसे चलाएंगे इसको, ऐसे चलाएंगे भाई। फील तो ऐसे है और लाउड भी है। तो गाइस ये है DB कलर, इसके अंदर ये फिल्टर लगेगा भाई। ये फिल्टर से ही सब कुछ कंट्रोल हो जाता है। ये तो फ्री फ्लो में मज़ेदार लग रही है ना। आ गया नहीं है पुश। तो गाइस हमारा ये वाला भाई एग्जॉस्ट इधर लग चुका है,
उतर चुके हैं। अब भाई इसको डब्बे में डाल देंगे रेड रूस्टर के। बाकी मेन रेड रूस्टर हमने वहाँ पे लगवा दिया है। अब एक बार आपको फिर से वही साफ करा के इसकी प्रॉपर फिटिंग के साथ इसकी आवाज़ सुनाऊंगा। तो भाई आई एम तो एक्साइटेड भाई, मजा आ गया, आवाज़ सुन के बढ़िया लगा। अभी और गर्म होगी जब चलेगी तो बढ़िया से साफ करके मजा आऊंगा ना। ये पीछे से वीडियो शूट करेगा तब सही। मैं चलाऊंगा तो शूट करेगा। वो गंदी बढ़िया ना, तो कपड़े ना गंदे हो जाए। हाँ अब तो स्मार्ट बनोगे, स्मार्ट ओवर स्मार्ट। भाई ये हमारा पैक हो चुका है। डीबी किलर कहाँ है उसका? ये उसके अंदर ही है। तो गाइस मैं तो विदाउट डीबी किलर चलाऊंगा भाई, क्योंकि हमें इतना डर नहीं है। हम कभी कभी निकलते नहीं अंकल थैंक बेल पूरी नहीं खाएंगे आज पार्टी होएगी जबरदस्त पार्टी होएगी भाई। यहाँ पे फिटिंग चल रही है अभी। इसका हैंडल चेंज करा देंगे, वो हटवा देंगे अब ना, उसका शौक पूरा होगा। साउंड वो हैंड गार्ड। हाँ हैंड गार्ड, चलो बात करते हैं, देखते हैं। या फिर उसके अंदर लाइटें लगवा देंगे। और भी कुछ चीज़ें चेंज करूँगा। हाँ अभी तो भाई एग्जॉस्ट मेन था जो फील देना था, उसमें हमने वो चेंज कर दिया। अभी हो सकता है मैं काउल भी लगवा दूँगी, कौन सी हटवा के काउल लगवा देंगे। भाई बताना कैसा लगेगा, आप बताओ। जो काम इसमें मैं करा सकता हूँ मैं कराऊंगा। और भाई इसको पूरा मॉडिफाइड वगैरह बढ़िया ढंग से कर देंगे। बाकी हम आए थे भाई इंटरनल क्लिनिक पे। ये है मेन कालका जी खंड के पास है ना, ये पड़ता है भाई, ये देख लो मालमुकंद। गलत हाँ भाई ये मालमुकंद खंड है। बाकी कालका जी में आप आ सकते हो गिरिनगर में। भैया ने हमें करेक्ट कर दिया है ना, बाल मुखंड। हाँ बाकी तो भाई मैं आ चुका हूँ भैया अपने बाइक साफ करवाने। उससे पहले आपको भाई एग्जॉस्ट की आवाज़ सुना देता हूँ। करिए विजय भाई, क्या बेसी साउंड है, मज़ा आ गया। फिर से कर। तो गाइस हमारी बाइक हो चुकी है भाई एकदम साफ। अभी चल रही है, एकदम चमक रही है भाई, जैसे देख पा रहे हो। और भाई ये रहा हमारा रेड रूस्टर का एग्जॉस्ट। बाकी इसको अभी थोड़ा सा साफ करके भाई इधर तो देख वो लगा हुआ है, साबुन लगा हुआ है। तो गाइस अभी इसको पूरा कपड़ा उपड़ा साफ करके चमका के फिर दिखाता हूँ इसकी आफ्टर लुक। भाई देख रहे हो कैसे बाप मार रहा है इंजन अभी तक। और भाई देखो ये होती है बाइक की निशानी की मैं पूरा कांच जैसे दिख रहा हूँ भाई, शीशा है मेरी बाइक। तो भाई मज़ा आ जाता है इसको देख के। अब तो भाई इसकी आवाज़ भी अच्छी होगी ना। अब इसको निकाल लूँगा, बढ़िया बढ़िया जगह जाएंगे। और फीलिंग गुड यार, बहुत ज़्यादा गुड, मज़ा आ गया, बस नज़र ना लगे। तो भाई हमारी गाड़ी हो चुकी एकदम साफ। बाकी देखो भाई दिल्ली का प्रदूषण हम करेंगे बाकी भाई जो मज़ा है ना, सच बता रहा हूँ, ऐसा लग रहा है कि मैं टोटली न्यू बाइक चला रहा हूँ। मेरे को लग ही नहीं रहा ओल्ड वन है भाई। और भाई ये देखो एकदम चमक जाती है बहुत तरह के। बस इधर से भाई बिल्ली के हल्के बहुत निशान डाल दिए बिल्ली ने। ये भाई जब डिटेलिंग के लिए जाएगी तो साफ़ हो जाएंगे एकदम। बाकी मज़ा है भाई, परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट का मज़ा है अपना। ये देखो भाई हमारा स्टॉक एग्जॉस्ट लेके घूम रहा है। कैसा बता पीछे से कैसा मज़ा आ रहा था? लाउड थी बहुत ज़्यादा, फुल लाउड है। मतलब मैं सच बता रहा हूँ भाई, मेरी बाइक GT नहीं है, बट स्टिल मेरे को ऐसा लग रहा है भाई कि मैं GT चला रहा हूँ थोड़े देर के लिए। जब ये हाई RPM नहीं, RPM लो होता है और गियर बड़ा होता है और जब खींचो ना तब ऐसा लगता है कि भाई थंब बहुत स्ट्रॉन्ग है थंब इसकी। तो भाई अभी तो अंडरपास से निकला था गोविंदपुरी के मेट्रो वाले से नीचे से, वहाँ तो बहुत लाउड थी भाई, बहुत लाउड थी, मज़ा आ गया। बाकी अभी हवा वगैरह डलवाते हैं भाई, काफ़ी दिनों के बाद डलवाई है तो हवा बिल्कुल भी नहीं है बाइक में। हवा वगैरह डलवाते फिर आपसे मिलता हूँ। तो गाइस अभी रीजा के फ़ोन से मैं अपना आपको पीछे का साउंड सुनाता हूँ भाई कैसी आवाज़ कर रही है भाई। एक्सट्रीम लाउड है, मज़ा आ रहा है। शायद फ़ोन का माइक उतना अच्छे से कंसिडर ना करे मेरी बाइक की आवाज़ को, बट स्टिल भाई जो मज़ा आ रहा है ना, मेरे को जो फील आ रही है, थंब आ रही है भाई, जो आवाज़ गूंज रही है भाई,
भयंकर आवाज है, सच बता रहा हूँ। जैसे इसके पास Honda CC350 है ना, दे शुड गो फॉर दिस भाई, जबरदस्त लग रहा है। चले चल रेडी। आजा बढ़िया आवाज है भाई इसकी।